Okay, hi everyone. So today let's discuss this interesting problem. So what it says, a turn of a radius 20 meter is banked for the vehicle going at a speed of 36 kilometer per hour. If the coefficient of friction between the road and the tire is 0.4, what are the possible speeds of a vehicle so that it neither slips down nor skids up? Okay, fine. So aap dekho, ye ek road hai, ise humne bank kiya hua hai, like aapne incline kiya hai with the horizontal, kisi angle theta pe. And the radius of curvature of the road is given, which is 20 meter. And what does that mean, that you have banked the road for a speed of 36 kilometer per hour? So iska kya matlab hai? We will understand it when you will draw the free body diagram. Pehle hum ek car hai, uska free body diagram banate hain, jo is road pe turn legi. Let's say the speed of the car is V. V se wo turn le rahi hai, hai na? And again, let's draw the free body diagram of the car. So, kitne forces lagenge? Ek to mg, vertically downward, aur ek normal reaction lagega, perpendicular to the inclined road. Okay. So, ye do hi forces dikhenge if you are drawing the free body diagram from the ground. Jab aap ground se free body banaoge is car ka, to aapko ek normal reaction aur ek mg dikhega. Aur is car ka ek acceleration dikhega towards the radial direction, which is v square upon r. Agar ye car v se move kar rahi hai, then v square by r एक acceleration होगा, which is centripetal acceleration. But I don't want you know to draw the free body diagram from the frame of reference of ground. मैं ground से नहीं बनाना चाहता, मैं car के frame से बनाना चाहता हूँ. Why? Because जब मैं car के frame में जाऊँगा, तो मुझे इस car का कोई acceleration नहीं दिखेगा. Rather you know forces दिखेंगे. जैसे अगर मैं car के frame से बनाऊँगा, then आप देखो मुझे ये v square by r नहीं दिखेगा. I will not see this acceleration. Rather, I have to show a pseudo force, which is mv square upon r, centrifugal force. Because मैं जब car के frame से free body diagram बनाऊँगा, so car rotate कर रही है, then मेरा जो frame है, वो non-inertial होगा, rotating frame होगा. Then मुझे ये pseudo force दिखाना पड़ेगा, right? Acceleration car का v square by r radial direction में, तो force होगा centrifugal mv square upon r, radially outward direction. So, अब देखो कि मैंने ये कार से फ्री बॉडी डायग्राम बनाया है. सो अब मुझे कार का कोई एक्सेलरेशन नहीं दिखेगा, रेदर सारे फोर्सेस दिखेंगे कार पे, जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं. बिकॉज आई वॉन्ट टू चेक द इक्विलिब्रियम ऑफ द कार. अगर कार पे नेट फोर्स जीरो होगा, देन कार स्किड नहीं करेगी. अगर कार पे नेट फोर्स डाउनवर्ड होगा, तो डाउनवर्ड स्किड करेगी. अगर कार पे नेट फोर्स अपवर्ड होगा, तो अपवर्ड स्किड करेगी, राइट? सो आई कैन ईजिली कंपेयर द फोर्सेस. एक बार मुझे फोर्सेस आ गए, I can play with the forces, right? I can take the components of forces and check whether the net force on the car is zero or not. If the net force is zero, then car is not skidding, right? So therefore, I prefer to draw the free body diagram from the frame of reference of the car. Ab hum, you know, forces ko compare karna hai ki net force zero hai ya nahi car pe. So you have to take the components of the forces. So kisi bhi perpendicular direction mein aap le sakte ho, but yahan pe aapko jo direction lena hai, ek पैरेलल टू द रोड लेना है और एक परपेंडिकुलर टू द रोड लेना है. अब मैं ये दो डायरेक्शन क्यों चूज कर रहा हूँ? बिकॉज अगर कार स्किड करेगी, सो किस डायरेक्शन में स्किड करेगी? पैरेलल टू द रोड. बिकॉज आप देखो रोड रिजिड है ना, परपेंडिकुलर टू द रोड मोशन ऑफ द कार इज नॉट पॉसिबल. कार परपेंडिकुलर टू द रोड स्किड नहीं करेगी. कार कहाँ स्किड करेगी? या तो इस डायरेक्शन में अलॉन्ग द रोड, या तो फिर ऊपर के डायरेक्शन. सो इसीलिए हम जो फोर्सेस के कंपोनेंट्स लेंगे इस डायरेक्शन में लेंगे. सो देखो नॉर्मल इज फाइन, आप mg के कंपोनेंट ले लो. सो ये एंगल थीटा होगा. सो इस डायरेक्शन में आपको मिलेगा mg का cos थीटा, और इस डायरेक्शन में मिलेगा mg का sin थीटा. mg sin थीटा और mv square by r में ये एंगल 90 minus थीटा, तो ये एंगल थीटा हो गया. सो ऊपर की तरफ आ रहा है mv square upon r का cos थीटा, और नीचे के डायरेक्शन में आ रहा है mv square upon r का sin थीटा, राइट? अब देखो परपेंडिकुलर टू द रोड फोर्स बैलेंस हो जाएगी. मीन्स नॉर्मल विल टेक केयर ऑफ दैट. नॉर्मल का वैल्यू इस तरह से होगा, है ना, कि परपेंडिकुलर टू द रोड कोई मोशन ना हो. सो वी कैन यू नो इक्वेट द नेट फोर्स परपेंडिकुलर टू द रोड टू बी जीरो. नेट फोर्स कितना आ रहा है? एक काम करते हैं, ऊपर वाला फोर्स विच इज एन विल बी इक्वल टू एम जी कॉस थीटा प्लस एम वी स्क्वायर अपॉन आर का साइन थीटा, राइट? ये इक्वेशन तो हमेशा वैलिड है, ठीक है, परपेंडिकुलर टू द रोड. अब आप देखो इनक्लाइन पैरेलल टू द रोड, यहाँ पे mg sin थीटा है, और ऊपर की तरफ mv square by r into cos थीटा है. देखो m कांस्टेंट है, g कांस्टेंट है,
थीटा भी कांस्टेंट होगा, जब आप एक बार रोड डिजाइन कर दोगे तो थीटा भी कांस्टेंट हो जाएगा। सो एवरीथिंग विल डिपेंड अपॉन वी, वी के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका जो यू नो कार है स्किड कर रहा है या नहीं। अगर मैं कहूँ कि कार पे नेट फोर्स जीरो है ना, पैरेलल टू द रोड इस डायरेक्शन में भी अगर कार पे नेट फोर्स जीरो है तो वो कब होगा, जब ये कार 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव करेगी जिसके लिए इसे डिजाइन किया हुआ है, राइट। सो लेट्स कॉल इट वी नॉट फॉर द टाइम बीइंग, हम उसे वी नॉट कहते हैं। वी नॉट क्या है, वी नॉट इज द स्पीड विथ विच इफ द कार मूव्स ऑन दिस इंक्लाइंड रोड देन द नेट फोर्स ऑन द कार पैरेलल टू द रोड विल बी जीरो, इस डायरेक्शन में जीरो होगा। सो दैट्स व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द यू नो डिजाइंड फॉर दिस स्पीड। आप जब ये कहते हो कि बैंक्ड फॉर द व्हीकल गोइंग एट अ स्पीड ऑफ 36 किलोमीटर पर आवर, तो उसका मतलब ये होता है, राइट। सो एम जी साइन थीटा विल बी इक्वल टू एम वी स्क्वायर अपॉन आर का कॉस थीटा, और यहाँ पे क्या आएगा, वी नॉट जिस स्पीड से आपने डिजाइन किया है अगर उस स्पीड से मूव कर रही है देन नेट फोर्स ऑन द कार विल बी जीरो। सो यहाँ से चेक करो, एम कैंसिल हो रहा है, सो जो टेन थीटा निकल कर आ रहा है वो कितना आ रहा है, वी नॉट स्क्वायर अपॉन आर इंटू जी। सो यहाँ से आप थीटा निकाल सकते हो कि कितने एंगल पे रोड इंक्लाइन है, क्योंकि आपको वी नॉट दे रखा है 36, आर दे रखा है 20 और जी का वैल्यू यू कैन यू नो टेक इट टू बी 10। सो यहाँ से आपको इंक्लाइंड एंगल आ गया, ठीक है, कि कितने एंगल पे आपने रोड को बैंक किया हुआ है। नाउ अब क्वेश्चन आता है कि व्हाट विल हैपन इफ द स्पीड ऑफ द कार इज लेस देन वी नॉट, अगर कार टर्न ले रही है वी विच इज लेस देन वी नॉट, तब क्या होगा। देखो ऊपर जो है, ऊपर जो है वी स्क्वायर है ना, ऊपर वाला फोर्स डिक्रीज हो जाएगा, राइट। इफ आप वेलोसिटी, आप स्पीड को डिक्रीज करोगे तो ऊपर वाला फोर्स डिक्रीज हो जाएगा। सो कौन डोमिनेट करेगा, एम जी साइन थीटा। व्हाट डज दैट मीन, कि कार का टेंडेंसी स्लिप करने का है डाउनवर्ड, सो फ्रिक्शन फोर्स कहाँ लगेगा, ऊपर की तरफ, बिकॉज फ्रिक्शन अपोजेस द रिलेटिव मोशन। सो आप देखो, अगर मैं फिर से यू नो इस तरह से फ्री बॉडी डायग्राम आपको दिखाऊं, सो इस डायरेक्शन में एम वी स्क्वायर आर का कॉस थीटा था, है ना, कॉस थीटा था, कॉस थीटा था, और इस डायरेक्शन में आपके पास एम जी साइन थीटा है। सो अगर हम कह रहे हैं कि वी कम है तो कार का टेंडेंसी नीचे की तरफ मूव करने का है, एम जी साइन थीटा डोमिनेट कर रहा है, सो फ्रिक्शन ऊपर की तरफ लगेगा। सो आप जैसे जैसे वी को डिक्रीज करते जाओगे फ्रिक्शन फोर्स ऊपर की तरफ लगता जाएगा, आप फर्दर वी को डिक्रीज करोगे तो फ्रिक्शन लिमिटिंग वैल्यू अटेन कर लेगा, राइट। उसके बाद अगर आपने वी डिक्रीज किया तो फिर कार स्लिप करने लगेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। सो वी मिनिमम कितना होगा, वी मिनिमम कब होगा, जब जो फ्रिक्शन है वो लिमिटिंग लग जाएगा, ऊपर के डायरेक्शन में फ्रिक्शन लिमिटिंग लग जाएगा। सो वी मिनिमम के लिए हम क्या इक्वेशन लिख सकते हैं, कि एम जी साइन थीटा दैट विल बी इक्वल टू एम वी स्क्वायर अपॉन आर इंटू कॉस थीटा प्लस एफ लिमिटिंग विच इज एन इंटू म्यू, राइट। सो यहां से जो आपका वेलोसिटी निकल कर आएगा, स्पीड निकल कर आएगा, वो मिनिमम होगा। सो दिस इज द इक्वेशन फॉर वी मिनिमम, और आप इसे सॉल्व कर सकते हो। जैसे मैं इसे सॉल्व करूं, एम जी साइन थीटा दैट विल बी एम वी स्क्वायर, रिमेंबर यहां से जो वी आएगा वो वी मिनिमम होगा, राइट, इनटू कॉस थीटा प्लस एन इनटू म्यू। अब एन का इक्वेशन आप यहां से उठा के डाल दो, एम जी कॉस थीटा और एम वी स्क्वायर अपॉन आर साइन थीटा। सो एम जी कॉस थीटा प्लस एम वी स्क्वायर अपॉन आर का कॉस थीटा, राइट, सॉरी साइन थीटा, और इनटू म्यू। सो यहाँ से आपका वेलोसिटी निकाल लो, कितना आएगा, v वाले टर्म एक साथ ले लो, सो v स्क्वायर, m तो कैंसिल हो रहा है, m कैंसिल हो रहा है ना, m कैंसिल हो गया, सो v स्क्वायर अपॉन r इनटू कॉस थीटा, देखो ये वाला टर्म, और एक आ रहा है v स्क्वायर अपॉन r इनटू साइन थीटा, तो म्यू का साइन थीटा आ रहा है ना, ये वाला आ गया म्यू का साइन थीटा, और बाकी जो टर्म्स है उसे उस तरफ भेजो, यहाँ पे है g कॉमन निकल जाएगा, देखो दोनों में से साइन थीटा आ रहा है और माइनस म्यू इंटू कॉस थीटा आ रहा है, राइट। सो यहाँ से आपका जो v निकल कर आ रहा है, v इज कमिंग आउट टू बी g का साइन थीटा माइनस म्यू कॉस थीटा डिवाइडेड बाय, ओके सो डिवाइड में कुछ नहीं आ रहा है, ऊपर जाएगा ये r और कॉस थीटा प्लस म्यू का साइन थीटा, राइट, और इसका रूट। सो दिस इज v मिनिमम। अब देखो आप v मिनिमम निकाल सकते हो, यू नो एवरीथिंग, आपको थीटा पता है, आपने टेन थीटा निकाल लिया था ना, तो आपको थीटा पता चल गया, राइट, और r दे रखा है, g दे रखा है और म्यू भी दे रखा है, सो एवरीथिंग इज गिवन, यू कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ v मिनिमम। अब v मैक्सिमम के लिए क्या होगा, देखो इसी केस को देखो, अभी देखो ये फ्रिक्शन को भूल जाओ,
ये दो फोर्सेस थे है ना। जब वी नॉट था, ये वाला डायग्राम में देखो, जब वी नॉट था तो नेट फोर्स जीरो था। अब आप वी को इंक्रीज करते जाओ तो ऊपर वाला जो फोर्स है वो डोमिनेट कर रहा है, राइट। ऊपर वाले फोर्स बढ़ते जाएंगे तो फ्रिक्शन कहाँ लगेगा, नीचे की तरफ, टू अवॉइड द रिलेटिव मोशन। अब आप v को फर्दर इंक्रीज करते जाओगे तो फ्रिक्शन लिमिटिंग वैल्यू अटेन कर लेगा, और उसके बाद अगर आपने v को इंक्रीज किया तो फिर स्लिपिंग होने लगेगा। तो v मैक्सिमम कितना पॉसिबल है जिसके लिए स्किडिंग या फिर स्लिपिंग नहीं होगी, दैट इज आप इक्वेशन लिख सकते हो एम जी साइन थीटा। अच्छा देखो मैं इसी में आपको चेंज कर देता हूँ, फिर से करने की जरूरत नहीं है। एम जी साइन थीटा है ना प्लस f लिमिटिंग। सो एम जी साइन थीटा प्लस f लिमिटिंग मतलब n इंटू म्यू, That will be equal to एम वी स्क्वायर अपॉन आर इंटू कॉस थीटा। और यहाँ से जो v निकल कर आएगा वो आपका क्या होगा, मैक्सिमम स्पीड। सो आप देखो यही इक्वेशन है, बस यहाँ पे अगर हम n को माइनस एन इंटू म्यू रख दें तो ये इक्वेशन आ गई। सो इसका जो सॉल्यूशन होगा, जैसे हमने ये सॉल्व पहले कर लिया, सो इसे हमें सॉल्व करना है, राइट। सो देखो आप यहाँ से अगर हम यहाँ आए, सो ये सब ठीक है, n की जगह यहाँ पे माइनस आ जाएगा। अब यहाँ क्या चेंज होगा, v स्क्वायर अपॉन r में ये माइनस आ जाएगा है ना, ये माइनस वाला टर्म आ जाएगा और ये वाला प्लस में चला जाएगा है ना, ये प्लस में आ गया और फिर ये वाला प्लस हो गया और ये वाला माइनस हो गया, बस यही है आपका है ना। लाइक जो मैंने पहले लिखा था वो v मिनिमम था और ये v मैक्सिमम होगा, जो मैंने अभी ये रेड में लिखा है, राइट। सो इनफैक्ट आप देखो, आप tan थीटा एक बार निकालो, tan थीटा कितना आ रहा है, और tan थीटा आप चेक कर लो, टेन थीटा आएगा वी नॉट स्क्वायर, वी नॉट 36 मतलब मीटर पर सेकंड में पहले कन्वर्ट करो। सो 36 कितना होता है 10 है ना, सो 100 अपॉन आर 20 इंटू जी 10 अप्रोक्सीमेटली 10, सो 1 बाई टू, राइट। सो टेन थीटा 1 बाई टू है। आप देखो जब आप वैल्यूज पुट करोगे है ना, सो आपको जैसे टेन थीटा 1 बाई टू आ रहा है ना, सो ये थीटा 1 2 और ये रूट 5, तो साइन थीटा को आप यू नो 1 लिखना। जैसे मैं आपको एक v max निकाल के दिखाता हूँ, जैसे v max जब आप लिखोगे, सो r कितना लोगे 20, g का वैल्यू 10, जब आप sin थीटा लोगे ना तो उसकी जगह 1 पुट करना और प्लस mu की जगह 0.4 इंटू cos थीटा की जगह 2 डिवाइडेड बाय cos थीटा इज 2 माइनस mu इज 0.4 इंटू sin थीटा इज 1, क्योंकि जो रूट 5 है ना वो कैंसिल हो जाएगा, सब में से आएगा, लाइक sin थीटा में भी 1 बाई रूट 5 आएगा और फिर उसका आप LCM लेके वो कैंसिल हो जाएगा। सो आपका थोड़ा कैलकुलेशन यू नो कम लेंथी होगा। ओके फाइन, आई होप यू हैव अंडरस्टूड। लेट मी नो इफ यू स्टिल हैव एनी कंफ्यूजन, वी कैन डिस्कस फर्दर। ओके गाइस, कीप वर्किंग हार्ड, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम्स।